जय बोले कि दोस्तों ये नज़ारा देख के फिलहाल डाक आउट चल रही है दबा के। भाई वाह क्या नज़ारा है भोलों का। भोले की भक्ति का अद्भुत नज़ारा जो हम आपको दिखा रहे हैं कावड़ यात्रा 2025 का खूबसूरत दृश्य। हर हर महादेव, जय श्री राम। दोस्तों वीडियो शेयर कर देना, कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिख देना। तो फिलहाल आप दोस्तों देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा भीड़ है। देखिए जितनी भी विशाल कावड़ थी वो तो फिलहाल जा चुकी है। दिल्ली वाले बोले जाते हैं विशाल कावड़। देखिए कूड़ा करकट वो भाई नूना घेर के जाओ, ये डाल करोगे क्या तुम? ये पन्नी ना भी खरा के जाकर नो फिर मैं अपनी भाषा में सुनामा था मैं। वाह बोलो जी वाह। ये देखिए सिट्टी बजा के चल दिए बोले डाक बम जा रही है भाइयों। वाह बोले जी वाह। अरे सुट्टेदारी बोले भाई वाह भाई वाह। चलो चलो बम बम बोले बोले। ये देखिए दोस्तों कावड़ यात्रा 2025। ये देखिए हर हर महादेव बोले। तो भाई साहब डाक कावड़ का खूबसूरत नज़ारा चल रहा है। ये देख के भाई वाह हिंदू बोले हर महादेव जय बोले के भाई वाह बोले जी हर कर दी हर हर महादेव बोले। दोस्तों फिलहाल आप देख सकते हैं जबरदस्त डाक कावड़ चल रही है। बरेली, मुरादाबाद, रामपुर, बदायूं जो पूर्वी उत्तर प्रदेश है वहाँ की जो है डाक कावड़ चल रही है फिलहाल। और माँ गंगा के भी दर्शन कर लो। ये देखिए ओए होए बहुत डर लग रहा भाइयों। ये देखिए दोस्तों सबसे पहले माँ गंगा के दर्शन करते हैं। ये देखिए पानी की लहरें देखिए आप, बहुत ही ज़बरदस्त उफान के साथ में बह रही है माँ गंगा। ये देखिए ऊपर जो है बादल छाए हुए हैं, लगता है बारिश आएगी, बहुत ही ज़बरदस्त तेज़ बारिश आने की संभावना है। तो फिलहाल ये देखिए नज़ारा आप देख सकते हैं मेरे सामने डाक बम का यानी कि डाक कावड़ का ये नज़ारा है। डाक कावड़ की भीड़ है जो हम आपको दिखा रहे हैं। बरेली, मुरादाबाद, रामपुर, अमरोहा, बदायूं पूर्वी उत्तर प्रदेश की डाक कावड़ चल रही है फिलहाल। ये देखिए काली वर्दी वाले बोले वाह काली वर्दी वाले ब्लैक कमांडो भोले के ब्लैक कमांडो। हर हर महादेव जय भोले की, जय शंकर की। देखिए दोस्तों दर्शन करें जय बोले की। वाह बोले जी ये क्या बेच रहे बोले, ये क्या सिस्टम है? तो फिलहाल आपने देखा दोस्तों डाक कावड़ चल रही है अपने जोरों पर है। शिव पुल पर है अभी जा रहे हैं हर की पौड़ी पर। पूरा भी दिखाएंगे, इधर से भी माँ गंगा के दर्शन कर लो। ये देखिए ये नज़ारा हम आपको दिखा रहे हैं हर की पौड़ी हरिद्वार का। फिलहाल काले काले बादल छाए हुए हैं, बारिश आएगी बहुत तेज ज़बरदस्त वाली। जय भोले की, जय शंकर की। एक और आ गई भाई साहब सेना, भोले की सेना आ गई एक और। वाह भाई साहब बम बम भोले ये नारा बढ़िया है। हर हर महादेव हर हर महादेव तूफानी राजपूत कावड़ है भाई साहब, राजपूतों की कावड़ आ गई। ये देखिए भाई साहब जबरदस्त तरीके से जो है डाक कावड़ का जोर चल रहा है फिलहाल। ये नज़ारा देखिए हर की पौड़ी हरिद्वार का जो हम आपको दिखा रहे हैं। तो फिलहाल देख सकते हैं आसमान में काले काले बादल छाए हुए हैं और गंगा मैया उफान पर चल रही है। देखिए जहाँ पर गंगा मैया का जल सर्दियों में आपने देखा होगा बिल्कुल एकदम सफ़ेद नीला हरा आता है, वहाँ पर देखिए कैसा हो गया है। क्योंकि जो है बारिश के कारण, ये सब बारिश के कारण हो रहा है। और इधर माँ मनसा देवी का मंदिर है। ये देखिए सामने, ये देखिए जूम करके दिखाते हैं। यहीं से आप जो है मनोकामना मांग लो जो भी मांगनी है। और यहाँ से लगभग 2 किलोमीटर की ऊंचाई पर ये मंदिर है।
जिसके हम आपको दर्शन करा रहे हैं। और देखिए, और दोस्तों कुछ बोले जो है इधर रेलिंग से आगे कूद जाते हैं, फिर जो है फंस जाते हैं। और यहाँ पर देखिए बहुत ही ज़्यादा तेज़ बहाव है, जहाँ से निकलना बहुत ही मुश्किल है। तो दोस्तों आप कभी भी ऐसा न करें। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो शेयर जरूर कर देना, कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिख देना। हर हर महादेव, जय श्री राम। भगवान भोलेनाथ इन भोलों की यात्रा सफल करे और इनकी हर मनोकामना पूरी करें, हम यही कामना करते हैं। ये देखिए दोस्तों, कावड़ यात्रा 2025 का खूबसूरत नज़ारा। ये हमारे महादेव जी विराजमान हैं, बैठे हुए हैं, देख रहे हैं सब कुछ। तो फिलहाल ये देखिए नज़ारा हरिद्वार का। यहाँ पर भी जो है कलश कावड़ वाले, कलश वाले आ गए। कलश वाले बोले कलश कावड़ ले जा रहे हैं। वाह जी वाह, बोले ने मौज कर रखी है। पूरे सावन में जो है ये यात्रा चलती रहती है। फिलहाल देख सकते। हर हर महादेव, कैसे हो भोले? वाह, भोलो से बात कर लेते हैं थोड़ी सी। जय बोलो कि आ जाओ भोले, एक बार बात कर लोगे थोड़ी सी? क्या बात, डर गए बोले? आ जाओ। क्या नाम है बोले का? सोमपाल। कहाँ के बोले हैं? बरेली। जब बरेली की है सारी कावड़। हाँ। कौन सी कावड़ लेके जाओगे आप? कलश वाली। कलश वाली। दोस्तों देखिए कलश वाली कावड़ तैयार कर दिया है बोलो ने। बोल शंकर भगवान की जय। भाई वाह, बम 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 बम। हर हर महादेव, हर हर महादेव, बम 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 बम। कितने बोले हैं साथ में? 25 बोले हैं। अरे वाह, सब कलश ही लेके जाएंगे। कलश। कितने लीटर ले जा रहे? 21 अच्छा, कितने किलोमीटर है? 250? 350? 350। अरे वाह, क्या बात है। 21 लीटर जल लेके 350 किलोमीटर। बहुत लंबी यात्रा है बोले। पहली बार आए कावड़ लेने? नहीं, और भी बार लगे। 14वीं बार। 14वीं बार। अरे वाह, देखिए 14वीं बार ले जा चुके हैं ये कावड़। और फिलहाल देख सकते हैं कलश कावड़ जो है कलश बांध रहे हैं। और देखिए आज ही चल देंगे। अरे वाह बोले, क्या बात है। भोले से कुछ मनोकामना क्या मांगते हो भोले से? अच्छा, ठीक ठाक पहुंच जाए, बहुत बढ़िया। बोले इच्छा की लेने आ गए। अच्छा, वेरी गुड बोले, बहुत अच्छा। बोल शंकर भगवान की जय। जय हो बोले कि भगवान भोलेनाथ आपकी यात्रा सफल करे। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, फिलहाल बरेली के भोले मिल गए थे हमें। ग्राम पेंगा भीकमपुर। ये तूफानी डाक कावड़ तैयार हो गई है। भाई वाह, भोले जी कहाँ जाएगी डाक कावड़? बदायूं। अरे वाह, बदायूं के हमारे भोले भी रहते हैं। हमारे यूपी पुलिस में अभी भर्ती हुए, मुजफ्फरनगर के भोले हैं कुछ। तो दोस्तों देखिए बदायूं के जो है बहुत ही सुंदर भोले आ गए। सफेद वर्दी में है बोले कि अरे वाह क्या बात है। यूपी 24 है बदायूं। वाह बोले जी वाह। पहली बार आए डाक कावड़ लेने? तीसरी बार। कितने घंटे में पहुंच जाओगे? अंदाजा नहीं कुछ भी। वाह भाई, ठीक है बोले, पेलम पेल रखो।